इस कहानी का नाम है तुम्हारा जाना। डियर मधु, कैसी हो? हाँ हाँ, जानता हूँ। बहुत खुश और चैन से रह रही होगी ना, मुझसे पीछा जो छूट गया है। कई शिकायतें थी ना तुम्हें मुझसे कि मैं कभी तुम्हारी तारीफ नहीं करता, कुछ कहता ही नहीं तुमसे। तो चलो, आज तुम्हारी सारी शिकायतें दूर किए देता हूँ। मधु, तुम अक्सर किसी खास मौके पर माथे पर लाल बिंदी सजाए, आंखों में काजल, लबों पर हल्की सी लाली लगाए मुझसे बड़ी मासूमियत से पूछा करती थी कि तुम कैसी लग रही हो। और मैं सिर्फ यही कहता कि हाँ, ठीक है। मैं जानता हूँ उस वक्त तुम कुछ और भी सुनना चाहती थी, पर सच कहूँ तो तुम वो थी ही नहीं जिसकी मैं कल्पनाएं किया करता था, जिसे मैं सपनों में देखा करता था। ना तुम्हारे लंबे घने बाल थे, ना सुरमई बड़ी बड़ी आंखें थी। रंग रूप से बिल्कुल एक साधारण सी ही तो लड़की थी तुम। मगर यही सादगी मुझे तब बेइंतहा खूबसूरत लगा करती थी जब तुम निडर होकर अपने मन की बात मुझसे कहा करती थी। जब तुम कोई किताब पढ़ते पढ़ते मुस्कुराया करती थी और तुम्हारी ये मुस्कुराहट तुम्हारी पहले से ही छोटी आंखों को और भी छोटा किए देती थी। मुझे तुम्हारा इतनी सहजता से सरल होना बेहद पसंद था। मैं तुम्हारे प्रेम में थोड़ा और बन जाता जब भी तुम हुआ करती थी। किसी काजल या लाली से नहीं, बल्कि सूरज की पहली किरण के साथ सुस्ताई आंखें लिए जब तुम अपने बिखरे बाल बांधने की कोशिश करती और वो एक जिद्दी लट मस्ती में झूम जाया करती तुम्हारे कानों से होते हुए गालों तक। तब तुम्हारे तारीफ में मैं पूरी किताब लिख सकता था, पर तुमने उस वक्त कभी पूछा ही नहीं कि तुम कैसी लग रही हो। वरना मैं कहता, मेरी हकीकत मेरे ख्वाबों से भी कई कई ज्यादा हसीन है। सुनो मधु, वो पेड़ जो हमने लगाया था ना, वो अब बड़ा हो गया है। आंगन भी वैसा ही है जैसा तुम छोड़ गई थी। बस कहीं कहीं जंगली घास निकल आई है। ये फूल, पत्ते, ये चांदनी हर रात मेरे साथ एक ख्वाब देखा करती है, जिसमें हम यहाँ से बहुत दूर एक नई दुनिया में है, जहाँ न तुम बीमार हो न मैं मजबूर हूँ। बस तुमने अपना सिर मेरे कांधे पर झुकाए रखा है और मैं गाए जा रहा हूँ कोई गीत। झुकी झुकी सी नजर बेकरार है कि नहीं। तुम मुस्कुरा रही हो और फिर से तुम्हारी मुस्कुराहट ने तुम्हारी आंखों को मूंद लिया है। पर मैं अपनी पलक झपकाता हूँ और सब खत्म हो जाता है। सूरज की रोशनी में मेरे ख्वाबों के जुगनू गुम हो जाते हैं और तुम कहीं नजर नहीं आती। मधु, और कितना इम्तिहान लोगी मेरा? बुला क्यों नहीं लेती मुझे? मैं वादा करता हूँ आज से कभी गीला टॉवल बिस्तर पर नहीं छोड़ूंगा, तुम्हारी हर बात मानूंगा। बस उस ऊपर वाले से मुझे अपने पास बुलाने की अर्जी पढ़ दो ना मधु। मधु, तुम्हारे बिना जिंदगी बेरंग है। मेरे आंसू, मेरे दुख, मेरा सब सामान बेतरतीब किसी कोने में पड़ा है। तुम्हारे बिना सांस लेना भी मानो बेमानी सा लगता है। आज थोड़ी लाली मेरे आंखों में भी उतर आई है। चलो, देखकर बताओ कैसा लग रहा हूं मैं? कि अब थक गया हूँ ये जिंदगी न मानूंगा तेरे मनाने से। कि अब थक गया हूँ ये जिंदगी न मानूंगा तेरे मनाने से। तेरी बाहों में छुप जाऊं ये मौत मुझे बुला ले न किसी बहाने से। बस इतनी सी थी ये कहानी।